DPA ઓફિસ બહાર ભૂખ હડતાલ પર બેસેલા વારસદારોની આમ આદમી પાર્ટીએ મુલાકાત લીધી વારસદારોને નોકરી મળવી જોઈએ આંદોલનને અમારું સમર્થન ડોક્ટર કાયનાથ અંસારી આથા ગાંધીધામ દીનદયાળ પોર્ટ ઓથોરિટીમાં ચાલુ નોકરી દરમિયાન અવસાન પામેલા કર્મચારીઓના વારસદારો દ્વારા લાંબા સમયથી નોકરી આપવા માટે માંગ કરવામાં આવી રહી છે જેમાં પોર્ટ પ્રશાસન દ્વારા અનેક રજૂઆત બાદ માત્ર સત્તર લોકોને નોકરી આપવામાં આવી હતી જ્યારે બાકી રહેતા ચારસો પરિવાર લાંબા સમયથી આ માંગ કરી રહ્યા છે જેમને પોર્ટ પ્રશાસન દ્વારા સાંત્વના અપાઈ હતી પરંતુ કોઈ કાર્યવાહી ન કરાતા તેઓ તારીખ ઓગણત્રીસ નવેમ્બરથી ડીપીટી ઓફિસની બહાર ભૂખ હડતાલ પર બેઠા છે ભૂખ હડતાલના આજે ચોથા દિવસે આમ આદમી પાર્ટી પૂર્વ કચ્છ દ્વારા પ્રમુખ ડોક્ટર કાયનાથ અંસારી આથાની આગેવાનીમાં વારસદારોની મુલાકાત લીધી હતી ડૉક્ટર કાયનાથ અંસારી આથાએ જણાવ્યું હતું કે વારસદારોની માંગણી છે અને આ અંગે પ્રશાસન દ્વારા તાત્કાલિક અસરથી યોગ્ય નિર્ણય લેવા જરૂરી છે આ આંદોલનને આમ આદમી પાર્ટી પૂર્ણ સમર્થન જાહેર કરે છે તેમણે વધુમાં જણાવ્યું હતું કે જ્યારે બહારથી લોકોને અહીં નોકરી આપવામાં આવે જે છે તો સ્થાનિક કર્મચારીઓના વારસદારોને જ નોકરી આપવામાં प्रशासन ने शू मुलाकात समय आम आदमी पार्टी रायसी देवरिया संजय सरियाल सुरेश बारूपाल नागसी परमार उपस्थित रहा था है। मैं आज हमारे जो के कुछ लोग बैठे हैं पर पर। के लिए और यहाँ आकर मैंने पूछा कि ऑलमोस्ट पंद्रह दिन से ये लोग यहाँ पे बैठे हैं और आज चौथा दिन है जब ये लोग भूख हड़ताल और इनकी जो मांग है वो मैंने सुनी और बहुत वाजिब मांगे हैं कि अगर आपको आप आउटसोर्स कर रहे हो ऑलरेडी बाहर से लोग ले रहे हो तो आप जो डी के परिवार के बच्चे हैं उनको क्यों जॉब पर नहीं ले रहे प्लस में अगर आप जो एक्सटेंशन मिलता है या री या री इम्प्लॉय करते हो टीम्स हो या क्लास वन ऑफिसर्स हो तो उनको रीएम्प्लॉय करने की जगह आप इनको क्यों जॉब पर नहीं ले रहे हो जब आपके पास वैकेंसीज खाली है तो आप उनके परिवार को इम्पोर्टेंस क्यों नहीं दे रहे हो जो कॉम्पेंसेशन है वो जो परिपत्र है गुजरात गवर्नमेंट का उस हिसाब से कॉम्पेंसेशन क्यों नहीं है ये बहुत वाजिब मांगे हैं वेरी फेयर आस्किंग फ्रॉम देम तो मुझे लगता है कि आ, और इतना बड़ा मुद्दा भी नहीं है कि आप नहीं कर सकते हो ऐसा मुद्दा भी नहीं है आराम से किया जा सकता है इट इज वेरी मच वायबल तो मैं डी बी के जो चेयरमैन साहब हैं उनसे अपने स्टेट अपील करना चाहती हूँ कि मेहरबानी करके इनकी बात शांति से सुने और उसका निराकरण लाए चार दिन हो गए लोग भूख हड़ताल पे हैं एक लेडीज है जो आज सुबह एक सौ आठ में उनको हॉस्पिटल ले जाना पड़ा तबियत खराब होने की वजह से बाकी लोगों की भी हालत अब कटड़ रही है बहुत ज़रूरी है कि हम इनको जल्दी से जल्दी इनकी बात सुने इनकी मांगों पर कुछ एक्शन लें क्योंकि अल्टीमेटली हम सब परिवार हैं यहाँ बैठकर इन लोगों के बीच बैठकर जो कहानियां मैंने सुनी किसी के माँ बाप दोनों नहीं है और दोनों एक पिता जो थे वो कट्ला बोर्ड में थे और अब माँ भी नहीं है और वो अकेली बच्ची जूझ रही है एक लड़की ने दोनों किन्नियाँ नहीं है अपनी उसकी कितनी फैसला हुई हुई अभी अगर ये परिवार को हम नहीं संभालेंगे डी पी मैं मानती हूँ बहुत प्रबल ऑर्गेनाइजेशन है और बहुत काम भी करती है अगर वो इसमें लोगों के लिए करेगी तो एक बहुत अच्छा उदाहरण सेट होगा मैं शिपिंग मिनिस्ट्री से आजा करती हूँ कि हम कुछ ना कुछ निराकरण लाए बहुत जल्द से जल्द आए और आज इनकी एक मीटिंग है मैं वो कर रही हूं कि उसमें उनका सोल्यूशन हो जाए और अगर नहीं होता है तो मैं कायनात अंसारी इनके आंदोलन के साथ खड़ी हूं और इनको न्याय दिला दिलाने की पूरी कोशिश